एक पैरोट बेबी घर पे पला हुआ होता है, वहाँ पे वो को मस्त गर्भ अवस्था करता है। देखिए इस प्रकार, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है एक बेबी। ये पहले टॉय के अंदर घुस जाता है। टॉय के अंदर घुसने के बाद ये देखिए एक्सरसाइज भी करता है। एक्सरसाइज करता हुआ ये देखिए, उसके बाद फिर बाहर के नज़ारे को आप लोग इस देश से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। देखता है बाहर के नज़ारे को देखते हुए, ये फिर अंदर आता है। उसका फिर से बाहर का नज़ारा देखता है, बारिश होती है, फिर अपने मालिक को चिल्लाता है, बोलता है